तो ये कंडीशन है। चलो उधर चल के आओ। देखो आज भी एक पेशेंट और आए सुबह ऑपरेशन वाले, अब लेट जाइए, थोड़ा बैठिए सर। सर ये बताइए आप कहाँ से? बिहार से हैं समस्या। बिहार से। तो ये प्रॉब्लम कब से आपको? 4-5 साल से। 4-5 साल से। इतना जैसे चलने में जो प्रॉब्लम आ रही है, ये क्या साल से आ रही है? 5 साल से दोनों में, कभी इसमें कभी उसमें, दोनों कभी में। इसमें कभी इसमें। और ये कमर में? कमर में उतना परेशानी नहीं होती है। नहीं, ये बीमारी कमर से ही आती है, पेशेंट नहीं बताते, हम समझाते हैं। हाँ वो आपको मगर ये सारी नर्व तो यहाँ स्पाइन से ही जा रही है ना नहीं, आपकी? घुटने में और गर्दन में है। अच्छा, ये सर्वाइकल है आपको जी ये? जी जी। हाँ चलो, जब हम ट्रीटमेंट देंगे आपको अपने आप पता चल जाएगा कि मेरे घुटने में या कमर में है। ठीक है, आप बिल्कुल ठीक होंगे। जी। नीचे भी बैठेंगे? नीचे तो बैठ नहीं पाते होंगे? नहीं, बहुत पकड़ दिक्कत से बैठते हैं। दिक्कत, आप उठा नहीं जाता होगा? नहीं नहीं उठा। आप बिल्कुल ठीक होंगे, सही होंगे, अच्छे होंगे।